Hi dear student, I am Mukesh Kumar Maurya, assistant professor in English department. Today we are going to discuss one of the most important poem composed by W.B. Yeats. W.B. Yeats is an important Irish poet. He has composed a very impressive poem, very revolutionary poem named The Second Coming. It is prescribed in BA English in third semester. Paper name is 20th Century Poetry. In this poem, the poet discussed the current scenario of the time just after the end of the First World War. The poet is very impressive poet of Irish moment also, and he was much impressed with the end of the First World War also. In Second Coming, he had discussed the impact of the turbulence of the time. We come to the poem. The poem is very impressive poem, very symbolical poem. We just come on the text and try to understand the thinking, the feelings, and the intention behind the creation of this important poem. Turning and turning in the widening gyre, the falcon cannot hear the falconer. Things fall apart, the center cannot hold. Mere anarchy is loose upon the world. In the first line, the poet had discussed a very symbolical word, turning and turning, widening gyre. The falcon cannot hear the falconer. Falcon is a bird, hunting bird. In Hindi it is known as baaz. And falconer, the hunter who was hunting with the help of that falcon. This is not only talking about the bird and the hunter, but here he has take the symbolical meaning of another meaning of the here, that is discussing that the falcon, the bird, is not hearing the order of his hunter, in a falconer, because he has so much materialized in that current scenario. He has making a movement in widening movement through the up through the sky. जैसे बाज पक्षी को लेकर के शिकारी दूसरे पक्षियों का शिकार करता था, शिकारी उसके सहायता से अन्य पक्षियों का शिकार करता था, और पक्षी उस बाज के उस शिकारी के आदेश को मानते हुए हमेशा उसके आदेशों का पालन करता था. लेकिन करंट सिनेरियो ऐसे ही आ गई है कि वो पक्षी अपने मालिक की आवाज़ को सुन नहीं रहा. हियर द सिम्बोलिकल मीनिंग, अनदर मीनिंग इज दैट द करंट सिचुएशन आफ्टर द एंड ऑफ द फर्स्ट वर्ल्ड वार, द ह्यूमन बींग्स, द ऑल द ह्यूमन बींग्स हु वेर ब्लाइंडली फॉलो द रूल एंड रेगुलेशन, द एथिक्स, द मॉरल वैल्यूज ऑफ द गॉड, एंड ओबेइंग द पेपल ऑर्डर्स. But nowadays, they were not obeying any rules, regulations, moral values, given rule of the God in the Bible. Mere anarchy is loosed upon the world. And he further says that the whole world facing a kind of anarchy, which is prevalent in whole, so not in whole society, but in whole world. The blood-dimmed tide is loosed. Everywhere, the people are fighting to each other, a country fighting to another country. Just you have seen the war of Russia and Ukraine, and you have heard the another war also. These wars has much impressed to the poet. So he says that blood-dimmed tide is come in the whole world. People are fighting to each other, all the world facing a bloody war, and everywhere ceremony of innocence is drawn. And in this war, the human beings
are facing different type of problems, and the innocent people who are in power, who are in order to prevent it, to hold it, they are loosed, they are drowned means tied, symbolizing that tied bar, drowned matlab dubna, unka matlab ye hai kehne ka ki wo jo anarchy hai usne सारे इनोसेंट पीपल्स को भी ड्रॉन्ड कर दिया है. द बेस्ट लैक ऑफ कन्विक्शन, जो एक विचारधारा, एक दृढ़ इच्छा जो राष्ट्र के प्रति थी, द कन्विक्शन हैज इन फीलिंग ए काइंड ऑफ लैक फॉर द नेशनैलिटी, फॉर द लाइफ, फॉर द एवरीथिंग, व्हाइल द वर्स्ट आर फुल ऑफ पैशनेट इंटेंसिटी. और कहता है व्हाइल वर्स्ट आर फुल ऑफ पैशनेट इंटेंसिटी, कहता है एंड द वर्स्ट पीपल ऑफ द सोसाइटी is not drowned, they were not feeling any kind of loss, they are full passionate intensity, puri tarah courage mein hai, they are fully courageous at the time. Jab anarchy aati hai to jo seedhe saadhe samanya jan hote hain wo generally feels a kind of pain, become innocent and become silent at the time, but the bloody peoples, worst people, become more passionate at the time. Generally says that some revelation is at hand. Or it is not in Bibles, it is not hope of the WB8s. It is the hope of Lord Krishna also in Gita says to Arjun, the yada yada hi dharmasya glani bahut bharata. Unhone bhi kaha tha ki jab koi anarchy aati hai, to uske baad कोई ना कोई रिविलेशन आता है, कोई ना कोई ईश्वर किसी ना किसी रूप में अवतरित होता है. वही विचारधारा, वही कॉन्सेप्ट, वही थिंकिंग लेकर के WB8s कहते हैं श्योरली, वो भी होप करते हैं कि इतनी एनार्की फैल गई है होल वर्ल्ड आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वार, लगता है अब ईश्वर जन्म लेने वाला है. श्योरली सम रिविलेशन मीन्स अवतरण. गॉड नॉट टेक जनरली जस्ट ह्यूमन टेक द बर्थ, हिज coming in the world known as revelation at hand. Surely the second coming is at hand. Second coming, first coming is says to the birth of the Jesus Christ. In and the end of the 20th century, the poet hoped that the second coming is come also be at hand, means what? कि जीसस क्राइस्ट का पुरन जन्म होने वाला है. तो कहता है द सेकंड कमिंग एट हैंड, द सेकंड कमिंग हार्डली देयर आर वर्ड्स आउट व्हेन ए वास्ट इमेज आउट ऑफ द स्पिरिटस मुंडी. ही सेज दैट द सेकंड कमिंग मींस बर्थ ऑफ द जीसस क्राइस्ट अगेन. दीज वर्ड कम्स फ्रॉम हिज माउथ, जैसे ही वो ये विचार लाता है उसके मन मस्तिष्क में एक इमेजरी बनना प्रारंभ हो जाती है, एक इमेज बन जाती है कि कैसे, हाउ द गॉड विच टेक द नेक्स्ट रिविलेशन. तो कहता है एक हार्डली दोज वर्ड्स कम्स आउट, जैसे ही हुए ये शब्द सोचता है उसके मुंह से बातें निकलती हैं, ए वास्ट इमेज, एक भव्य सी इमेजरी उसके आंखों के सामने आ जाती है. ए वास्ट इमेज कम्स आउट ऑफ स्पिरिटस मुंडी, स्पिरिटस मुंडी मतलब एक स्पिरिचुअल सोल ऑफ होल वर्ल्ड. कहता है उस आत्मा की एक भव्य सी स्वरूप मेरे आंखों के सामने आ जाता है, ट्रबल माई साइट. और वो इमेज, दैट इमेज वॉज सो पावरफुल, सो अट्रैक्टिव, सो हॉरिबल, दैट इट ट्रबल्स माई साइट, उसने वो मेरी आंखों को चकाचौंध कर देती है. हीट इम्प्रेस्ड टू मच माई आई साइट, ए वेस्ट ऑफ डेजर्ट. और कहता है ये वेस्ट ऑफ डेजर्ट सैंड, इट इज होप दैट द रिविलेशन, फर्स्ट रिविलेशन ऑफ द जीसस क्राइस्ट वॉज इन डेजर्ट प्लेस. सो द पोएट WB8s होप्स दैट द सेकंड रिविलेशन ऑफ द गॉड ऑल्सो विल बी एट द प्लेस, द सेम प्लेस ऑफ द डेजर्टेड प्लेस. कहता डेजर्ट सैंड इस शेप कैसा होगा. हियर द पोएट अगेन होप्स द इंडियन माइथोलॉजी. इंडियन माइथोलॉजी मीन्स वॉट, विच काइंड ऑफ माइथोलॉजी. नरसिम्हा अवतार मीन्स वॉट, ए गॉड टेक द बर्थ विद
the lion body and human mouth. So same concept is also here, but something different, a shape with lion body. Kehta hai here the God take the second revelation. Jab Ishwar punarjanm lega, tab uske swaroop kaise honge? To kehta hai shape with lion body. Uski jo sharir hogi, us sher ki hogi. The body of that God in second incarnation will be of a lion, but his head of a man. Man means what? A God. कहता है जब उसका एक विचित्र भव्य सा मुंह होगा, मुंह हेड होगा, और उसकी शरीर एक लायन की होगी. इज मूविंग टू स्लो थाइज. और इतना नहीं, कहता है गेज ब्लैंक एंड पिटीलेस एज द सन. और कहता है आई सुनाइज होप्स दैट द गॉड्स द इमेजरी ऑफ दैट गॉड कम्स टू हिज माइंड. ही सीज दैट शेप ऑफ लायन बॉडी एंड द हेड ऑफ द मैन गेज ब्लैंक एंड पिटीलेस एज द सन. It seems that shape of the second incarnation of the God is fully pitiless, fully angry form of the God. He has blank gaze. As he was gazing, it seems that he is not a God, but it seems that a gazing at his son, and it moving its slow thighs. He slowly and slowly coming to the next world where the anarchy is loosed in whole world. कहता उस संसार में धीरे धीरे आने का प्रयास कर रहा हो ईश्वर, जहाँ पर इतनी सारे अराजकताएँ फैली हुई हैं. तो कहता है with slow thighs, while all about the wind shadows on the indignant desert of the bird, wind shadows. और कहता है as soon as God comes, the blowing of the air become fast and the different type word gathered it around the God and making a horrible voice. They know that it is evident that all kind of natural objects, either a bird or any natural happenings, they feels that anything more fast than the human beings. Sir, prakriti ke jitne anya jeev hain, pashu hain, pakshi hain, वो आने वाली सारी चीज़ों को, सारी घटनाओं को मनुष्य से पहले महसूस कर लेते हैं. वही बात वो कह रहा है कि जब वो रिवलेशन गॉड का हो रहा है तो सारी पक्षियाँ उनको घेर करके, उनके ऊपर घेर करके, गैदर होकर के एक आवाज़ निकाल रही हैं, चिल्ला रही हैं. डेजर्ट बर्ड्स द डार्कनेस ड्रॉप्स अगेन बट नाउ आई नो एज सुन एज द डार्कनेस ड्रॉन्ड अपॉन अगेन बट नाउ आई नो द 20th सेंचुरी ऑफ स्टोनी स्लीप. कहता है द डार्कनेस ड्राफ्स. द डार्कनेस मीन्स वॉट? ऑल काइंड ऑफ पेन, ऑल काइंड ऑफ इग्नोरेंस, ऑल काइंड ऑफ एनार्की विच आर ड्रॉन इन होल वर्ल्ड अगेन बट नाउ आई नो. द पोएट सेज दैट ही हैज नोन अबाउट इट दैट द सेंचुरी ऑफ स्टोनी स्लीप. इस गहरी निद्रा के बाद कहता है कि ये सत्य है कि इस 20th सेंचुरी में तक आते आते पूरा संसार एक ढका हुआ है. किसके ढक गया हुआ है? अंधेरों से. अंधेरा सिंबल ऑफ एनार्की. कह रहा इस संसार जो एनार्की से ढका हुआ है, सारे तरफ अराजकताएं फैल गई हैं. ऑल द एनार्की हैज बीन ड्रॉप्ड इन होल वर्ल्ड. आई नो ही हैज वेल नोन अबाउट दैट द फैक्ट दैट समथिंग इज गोइंग टू हैपन अगेन. कुछ अलग होने जा रहा है. सेंचुरी ऑफ द स्टोनी स्लीप वेयर वेक्ट टू द नाइटमेयर बाई ए रॉकिंग क्रेडिट. कहता है वेयर वेक्ट टू द नाइटमेयर. और जो ये भयानक स्वप्न के बाद द रॉकिंग क्रेडिल, क्रेडिल मीन्स पालना जिसमें बच्चे. कहता है वो क्रेडिल ही सिंबलाइजेस दैट थिंग्स वेयर द ए बेबी जनरली लुक्ड आफ्टर मीन्स पालना. तो कहता है उस पालने में रखकर जैसे बच्चे, कहता है उसी को होप करते हुए कह रहा है लगता है कि कोई रिवलेशन पालने में आने वाला है, रॉकिंग कैडिल करने वाला एंड सम रफ बीस्ट. और ये जो रफ बीस्ट है इट्स आवर टू कम अराउंड द लास्ट. और ये रफ बीस्ट स्लोली एंड स्लोली आ रहा है, और स्लोली नहीं आ रहा, एट आवर कम्स राउंड एट लास्ट. अंत तक इस 21 सेंचुरी के अंत तक जाते जाते वो आ जाएगा. 21वीं सदी की बात कर रहा है, 20th सेंचुरी की एंड, 21 सेंचुरी के प्रारंभ की. तो कहता है एट द लास्ट स्लाउचेस टुवर्ड द बेथलहम टू बी बॉर्न. दैट इमेज ऑफ द गॉड इन द फॉर्म ऑफ
कह सकते हैं कॉम्बो फॉर्म ऑफ ए ह्यूमन बॉडी, लायन बॉडी एंड ह्यूमन माइंड. ही इज गोइंग टू बी टेक बर्थ इन बेथलहम टू अगेन, और वो बेथलहम की तरफ मूव कर रहा है और वो दोबारा इस संसार में आने का प्रयास कर रहा है. इन होल पोएम वी हैव डिस्कस्ड दैट सिचुएशन ऑफ दैट सिनेरियो ऑफ द टाइम. सिनेरियो ऑफ द टाइम मीन्स वॉट? द पोएट वॉज मस्ट परप्लेक्स विद दीज थिंग्स. हियर वी हैव डिस्कस्ड द हाउ द मूवमेंट ऑफ सर्कुलर मूवमेंट ऑफ वाइडनिंग जाया, द फर्स्ट लाइन ऑफ द पोएम हैड बीन डिस्कस्ड. दैट मोमेंट इज दैट एनार्की नॉट मेक इस लीनियर वे. एनार्की मीन्स हियर द पोएट वॉन्ट टू डिस्कस दैट एनार्की नॉट कम्स इन ए लीनियर वे बट इट मेक्स ए काइंड ऑफ सर्कुलर मोमेंट. दिस इज द लॉयन शेप, यू नो दैट लॉयन शेप. फाइनली एट द एंड ऑफ द पोएम द स्पीकर आस्क ए रेटोरिकल क्वेश्चन विच रियली अमाउंट्स टू बी प्रोफेसी दैट द बीस्ट lion its way to Bethlehem, the birthplace of Christ to be born into the world. लास्ट में इसी बात पर कभी होप अपना विश्वास जताता है, प्रोफेसी बताता है, पुरुकथन बोलता है कि हो सकता है कि ईश्वर पुनर्जन्म ले, और वो जन्म लेने का जो प्लेस होगा ईश्वर का वो कहीं और नहीं होगा, उसी जगह पर होगा, बेथलहम में होगा, जहाँ पर प्रथम बार ईश्वर ने जन्म लिया था इन द फॉर्म ऑफ जेसस क्राइस्ट. इन द प्रीवियस स्लाइड्स वी हैव डिस्कस्ड दैट द मोमेंट ऑफ द फैलकॉन. मोमेंट ऑफ द फैलकॉन इज डिस्कस्ड दैट इट मेक द सर्कुलर वे. एक दिस सर्कुलर वे हियर द पोएट होप्स दैट एंड इमेजिन्स दैट यू कैन से दैट द एनार्की नॉट कम्स इन लीनियर वे बट इट मेक ए सर्कुलर स्लोली एंड स्लोली goes to the upward and become a make a broad form. Here it has discussed here. Thank you.